Welcome to Dr. P.C. Rai Economist YouTube class. In this YouTube class, we are trying to learn new development in economics, which are very essential for every student to know. We all know Keynesian. We know Adam Smith. But nowadays, there is a movement to give some original things. But most of the original things are already given. So they say, this is neo. Adam Smith said that specialization of any commodity production, demand supply, is unseen. Demand supply is unseen, which is in the air and working here. This is called invisible hands. This is called invisible hands. Nowadays, computer, mobile, internet, things of internet, all these are invisible. And this invisible hand, termed by Adam Smith. Adam Smith. So whatever Adam Smith said, it is known as classical economics. Whatever Adam Smith said, it is known as classical economics. And we all know that there is a family of economics. And Adam Smith Adam Smith, 1776, book An Inquiry into the Nature and Causes. Causes of wealth of nations. So Adam Smith died in 1790, and Adam Smith systematically published economics, public finance, political economy. So classical economics means Adam Smith and four pillars of classical school. So this is four pillars. Four pillars of classical. Four pillars of classical. Classical economics. We all know their theory. Malthus. Yes. J.B. Say. David Ricardo. Ricardo. And the last one is J.S. Smith. These are four pillars of classical school and very popular. And Adam Smith died in 1790. But his theory, invisible hand, division of labor, gains from specialization, gains from exchange, rent for surplus, free trade, laissez faire, non-interference by the government, all these originated in a systematic way
I had an internal wish that I should write a book, Why He Is Our Father, Father of Economics, Adam Smith. And I have been developing it, how to write it. Why He Is Called Father of Economics. Very important factor. And Thomas Malthus, 1798, J.B. Say, 1803, David Ricardo, 1816, J.S. Mill, 1858. Google में चेक करो तो J.S. Mill, 1858. J.S. Mill का चेक करो. So, birthday sir. नहीं, book published by J.S. Mill. These are not birthday. Birthday is not important. Important is his death. That when died, then the end of Adam Smith. But Adam Smith, even after death, 1700. I have 55 answers in total. 1873. John Stuart Mill. 1873. David Ricardo? 1816. J.B. Say? 1803. Malthus? 1798. So these are the objective question. There are new vacancies in Bihar which are based upon objective question of economics. My purpose is to teach in such a way that free, everything free in Delhi. But in Bihar, economics is free. On YouTube, you open and get the answer. This will be real contribution by a teacher of economics to the student of economics. ऐसे भी पूरे बिहार में 92,000 economics लिया है और 5 lakhs लिया है क्या history. 6 lakhs जो है history या 5 lakhs geography. तो अभी हम कहें चलो 1 lakh से थोड़ा सा कम है क्योंकि economics जो है वो lion है. lion का सवारी हम लोग जानते हैं कि कोई एक ही करता है और हम लोग में एक है thought कि देवी दुर्गा जो हैं उसकी सवारी करती है. economics को Nobel Prize मिला. why? अभी दिल्ली में जो IIT है वो खोल रहा है MSc in economics. बहुत सारे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स जो हैं वो UPSC में टॉप कर गए किए कि नहीं इकोनॉमिक्स लेकर. एक और क्या सुन रहे थे बोला कि इंजीनियरिंग से दिए तो ऐसा खराब रैंक आया फिर दोबारा इकोनॉमिक्स लेके दिए तो वो टॉप 10 में आ गया. तो इकोनॉमिक्स में कहीं कुछ मिक्स नहीं कर सकते. ऑफलाइन रहिए या ऑनलाइन रहिए. तो कहता है कि अभी एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस इससे जुड़ा हुआ होगा तो 1, 2, 3, 4, 5 ये आपको उत्तर हो गया. अब 4 पिलर्स पूछा उधर से अब पूछ रहे हैं कि क्या है. तो पिलर 4 बोलना है 3 को पिलर याद है तो गिर जाएगा वो. अब वो क्या गिरेगा स्टूडेंट गिर जाएगा. तो चारों पिलर जानना जरूरी है. तो ये सारा जो है इसको क्या हम लोग नाम दिए क्लासिकल. क्या नाम दिए क्लासिकल. अब क्लासिकल के बाद जो है ये चेंज हुआ और इसका नाम हो गया न्यू क्लासिकल. और न्यू क्लासिकल के बाद चेंज हो गया और नाम आ गया केन्सियन. न्यू क्लासिकल केन्सियन. अभी जो हम आपको बता रहे हैं कि ये केन्सियन जो है वो शुरू तो किए थोड़ा पहले से. सबसे ज्यादा इनका क्लिक किया कौन किताब 1936 का द जनरल
General theory of employment, interest and money. Interest and money. So Keynesian economics का सबसे है 1926 एक बुक आया इनका एंड ऑफ लेसेस फेयर एंड ऑफ लेसेस फेयर 1926 और ठीक 29 में आ गया ग्रेट डिप्रेशन किस्मत की बात है ये बोले कि लेसेस फेयर गिर जाएगा और अर्थव्यवस्था में भूचाल आ जाएगा मंदी आ जाएगी बर्बादी हो जाएगी तो लोग हंसा है ना तो टाइम होता है हर किसी का बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन में उस बिल्डिंग के अंदर में खड़ा है एक लड़का हमसे पूछा कि अब कहाँ से पढ़े हैं तो बोले कि बिहार यूनिवर्सिटी तो यहाँ चले आए हैं देने के लिए यहाँ होगा पटना यूनिवर्सिटी है हम पूछे आप कहाँ से हैं तो बोला कि हम पटना यूनिवर्सिटी से हम क्या पोजीशन था तो पोजीशन हमारा सेकंड क्लास था लेकिन जान लीजिए सेकंड क्लास पटना यूनिवर्सिटी का बिहार यूनिवर्सिटी के फर्स्ट क्लास से भी ज़्यादा नॉलेज रखता है तो हम वहाँ से हट के वो पेड़ के नीचे चले गए कि अभी थोड़ी देर में इंटरव्यू होना है सारा एनर्जी इसी में खड़ी बार बार कहे कि सुनिए ना जरा चाय पीने चलिए तो हम कहें कहीं चाय पीने जाएं और उसमें एक वो सरसों का दाना डाल दे बस बेहोश तो हम थे बिहार यूनिवर्सिटी से तो इसलिए हम अलर्ट थे हम चाय नहीं पीते तो क्या पीते हैं दूध पीते हैं तो चलिए दूधे पिए हम क्या आप हमारे पीछे क्या पड़े हुए जाइए उधर इतना आदमी उससे बात कीजिए हमको छोड़िए हम पढ़ रहे हैं क्या अब पढ़ने का समय है और जो हमारे गुरुदेव थे वो कहे थे कि सारा क्वेश्चंस जो है वही ऑब्जेक्टिव वो एक कॉपी में बना लो छोटा सा कहीं भी इंटरव्यू में जाओगे तो उसको उलट लो एक बार कॉन्सेंट्रेशन रहना चाहिए हटे और उसके बाद छोड़ा जाके अपना इंटरव्यू दिए एंड आई गॉट हाईएस्ट मार्क्स इन होल बिहार स्टेट और उसको पटना कॉलेज का नंबर वन पोस्ट हमको प्राप्त हुआ तब से हमें मन में ये ठन गया ये बात कि कोई भी लड़का चाहे या मेहनत सही हो सही गाइडेंस हो तो अच्छा करेगा दो उसी तरह से मेहनत कर रहा है तो दोनों को गोल्ड मेडल आया एक दो बार नहीं कई बार पटना यूनिवर्सिटी में ऐसा हुआ तो हम ये सब बात इसलिए आपको बता रहे हैं कि कहाँ से आप हैं वो महत्वपूर्ण नहीं है बिहार यूनिवर्सिटी से यहाँ आए तो बोला कि बिहार से हैं यहाँ से जब गए नॉर्थ अमेरिका में पूछा कहाँ से इंडिया से तब तो हमको लगा कि अभी पटना यूनिवर्सिटी वाला और बिहार यूनिवर्सिटी वाला बात तो यही रह गया तो पूरा इंडिया का हम बोले क्यों व्हाई यू हैव बीन टेलिंग इन दैट वे योर इंडिया इज डस्टबिन फिर से बोलिए तो डस्टबिन जो है नहीं है बात कीजिए सबसे ज्यादा पोल्यूटेड पोल्यूशन फैलाने वाला डेवलप्ड कंट्री हम लोग के यहाँ तो लोग होटल उटल में गया एसी पे ठंडा मारा थर्स ले लिया ठंडा हो गया घर में एसी है ही नहीं और एग्जैक्टली बहुतों से पूछ के देखो तो वहां गया तो थोड़ा आराम से रहा घर में जाने पर ही बहुत दिनों तक देखते थे कि हाथ से हिलाने वाला पंखा जो है घर घर में रहता था लाइन कटा तो कब आएगा पता नहीं कब आ जाए आ गया तब सोए हुए हैं तो एक रखता है तो इसलिए कहता है कि छोटी छोटी बातों को जानना जरूरी है और वो आपको हेल्प करता है तो कहता है कि न्यू केन्सियन जो है कुछ बात कहे जो हम लोग अलग अलग इस पर डिस्कस करेंगे
और अब नाम आ गया है, न्यू हट गया है, अब है न्यू क्लासिकल, न्यू क्लासिकल। यहां हो गया केन्सियन, तो क्लासिकल से हो गया न्यू क्लासिकल, न्यू क्लासिकल से हो गया न्यू क्लासिकल। अब परीक्षा में आ गया तो लगता कि मिस प्रिंट है क्या नहीं पढ़ रहेगा जो नहीं पढ़े रहेगा उसको लगेगा न्यू क्लासिकल का, लगता है कि न्यू हम लोग पढ़े हैं वही है। लेकिन इतने फास्ट जमाना है ना, इतना फास्ट है कि गया मेरे सर के लौटा, बीच में कुछ डिस्कशन हो गया आपस में, रुको उतर उतर गया या उतर गई, कोई उतर जाएगा, खत्म मैरिज। फास्ट जमाना है, हर चीज फास्ट है फास्ट। तो कहता है कि इकोनॉमी में उस क्वेश्चन पूछा न्यू क्लासिकल तो ठीक है, अब पूछ दिया न्यू क्लासिकल तो वही बात लिख दिया, कहा कि क्या वो मिस प्रिंट है, मिस प्रिंट नहीं है, सचमुच का प्रिंट है वो। और ये है कि क्लासिकल के कुछ बातों को न्यू क्लासिकल ने इम्प्रूव किया है ना, क्लासिकल के कुछ बातों को न्यू क्लासिकल ने इम्प्रूव किया, इसलिए अपना नाम रखा न्यू क्लासिकल। बहुत सारे इकोनॉमिस्ट अभी जो है वो न्यू क्लासिकल माने जाते, जे आर हिक्स न्यू क्लासिकल। अब उनकी बात को ऐसा उखाड़ फेंका कि इंडिफरेंस कर्व का नामो निशान यूएसए में नहीं, रिवील प्रेफरेंस। उसी तरीके से केन्सियन इकोनॉमिक्स जो है, अब केन्स कब मरे, 1945, तो 1936 तक ले इनके बहुत सारी किताब आई, जिसमें सबसे पॉपुलर किताब इनका कौन था, द जनरल थ्योरी ऑफ मनी। कल एक वीडियो में देख रहे थे, कोई टीचर पढ़ा रहा था, तो क्लास से पूछा कोई इसका पूरा नाम जानता है, कोई नहीं बताया, पता किसको बैठाया हुआ है, हिस्ट्री ज्योग्राफी को बैठा के भीड़ बनाया हुआ है क्या। यहाँ भीड़ बनाने का भी तंत्र है ना। एक शहर में एक डॉक्टर के यहाँ गए कि दिखलाना है, तो कहा कि पहले नंबर लगाइए, तो नंबर लगाए, कितना बजे आए, क्या कि 2 बजे रात में, अजारा का समय, 2 बजे रात के थोड़ा पहले पहुंच गए वहाँ, देखे बहुत हमरे तरह लोग बैठा हुआ है। उसका एक आदमी उठ के जाने लगा, बैठिए ना, कहा कि नहीं हो गया मेरा टाइम पूरा हो गया, मतलब कहा कि हमको इतने देर बैठने के लिए कहा गया था। तो भीड़ जो है, भीड़ तंत्र का महत्व धीरे धीरे घट रहा है, एक छोटा सा भीड़ भी आपके पूरे देश को हिला कर रख देगा, कोई जरूरी नहीं है कि पूरा करोड़ में या लाख में। कहता है कि जनरल थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट इंटरेस्ट एंड मनी, जनरल वर्ड जो है वो मैक्रो को दर्शाता है, माइक्रो मतलब एक, हम लोग कहा ना कि पापा है तो प्रणाम किए, और वहाँ नॉर्थ अमेरिका में गए थे वो अपना बच्चा को कह प्रणाम करो तो नहीं प्रणाम किया, कहा कि पापा हाँ प्रणाम करो, बस कल कही थी वो पापा है तो उनको प्रणाम किए, आज इनको करी पापा इनको प्रणाम तो बोले कि जो साथे रहते हैं वो कौन पापा है, क्या वो करेंट है भाई, दोनों पास्ट है लेकिन तुम जो हो पास्ट का ही फल हो, इसलिए इनको प्रणाम करो। अब लड़का कहा गजब क्या कहती है मदर, प्रणाम कर बात वो भी समझ जाएगा, डेवलप्ड है, एक डेवलप्ड परिवार में गए नॉर्थ अमेरिका में, खाना उना खाए, और उसकी वाइफ जो है हस्बैंड को इशारा सेक्रेटरी, हम भी क्या कहना चाह रही है, हम सोचे हम कहे कि ठीक है हम लोग चलते ना, आप लोग बैठिए ना, उनको कह रहे हैं तो हम तो खिसिया के उठा हस्बैंड, आ जाके जली जली बर्तन साफ करने लगा, और भी बोली कि जो गिरा हुआ है चूल्हा के ऊपर में ग्रेवी सब वो ठीक से साफ कर दे। उसके पहले हमको कह रहा था कि लाइफ इन दिस
North America is better than India. स्विच दबाया और वहां देखे कि आग जो है अंगीठी जल गई एकदम फ्लेम के साथ अभी ना और लाइट रंगीन है बाहर निकले तो देखे कि पूरा कूड़ा जो है एक पैकेट में सील्ड करके रखा हुआ है ऐसा कि आपको वो लगे कि कोई सामान है और गाड़ी वाला आएगा उसको उठा के ले जाएगा कहीं रोड पर न आदमी है न कुत्ता है मैंने रोड पर हमारे देखो कि आदमी हो ना तो कुत्ता हो तो वो जरूर मिल जाएगा हमारे मोहल्ले में है आदमी है नहीं है तो कुत्ता है डॉग्स है वहाँ शहर में डॉग अगर है तो जेंटलमैन है पूरा कपड़ा उपड़ा पहने हुआ है कोई सिकर लिए हुआ है नंबर लगा हुआ है 332 काटा अगर आपको तो 332 वाला उसका इलाज कराए इंश्योर्ड है पिक्यूलियर सब चीज देखने के बाद लगता है कि हम लोग वहां तक अभी पहुंचने में काफी समय लगेगा आगे आगे डॉग जा रहा है पीछे पीछे उसका मालिक चल रहा है हाथ में ग्लव्स ग्लव्स कहे लगाए हुए हम लोग वहीं खड़ा था तो अगर वो डॉग अगर पोटी किया तो ग्लव्स से उसको उठा के आए बैग में रख वहां छोड़ेगा नहीं वो सब जगह सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है किसका है पता लगा लेगा तुरंत 332 जो है वो हिल रहा है वो देख रहा है अब सोचिए कि इस तरह का कॉन्शसनेस हमारे यहाँ है कि कहाँ से शाम को घुमाते हुए जाता है हमारा ही गेट साफ सुथरा हो और जब जब वो आता है तो यही रिलीज करता है सोचिए उसको कहे कि काय काय सर हमारा कोई दोष नहीं है हम तो सब जगह घुमाए तो कहता है कि आपका जो केंसियन का बात है केंस के मरने के बाद भी इनके बात खत्म नहीं हुआ क्योंकि ये फर्स्ट इकोनॉमिस्ट हैं जिन्होंने जनरल शब्द का प्रयोग किया और खूब नाम कमाया शोहरत कमाया 160 लाख बेरोजगारों को रोजगार दिलाया अपने थ्योरी से 160 लाख आदमी यूएसए में बेरोजगार था तो इनको प्रेसिडेंट रूजवेल्ट ने बुलाया अपने यहाँ क्या ये जरा सा देखिए कि कैसे इसको दूर किया जाएगा उस समय में इनकी किताब अभी पब्लिश नहीं हुई थी किताब लिखने के बाद बहुत स्टेप रहता ना छपने में तो कह के अच्छा अपना थ्योरी को हम एक्सपेरिमेंट कर दे किताब इनकी छपी हुई है 1936 में लेकिन ये उन्होंने अपने किताब के थ्योरी को 1934 में यूएसए में इम्प्लीमेंट कर दिया मतलब कि उसको टेस्ट किया और ये कहे कि सबसे बड़ा कारण है कि हमारे यहाँ डेवलप्ड कंट्री जो आपका है वहाँ पहला नियम कीजिए जो क्लासिकल का चल रहा है लेसेज फेयर उसको उखाड़ देखिए उसके जगह लाइए स्टेट इंटरफेरेंस गवर्नमेंट मस्ट इंटरफेयर इन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्लासिकल कहता था कि देयर इज नो इंटरफेरेंस बाय द गवर्नमेंट इन इकोनॉमिक एक्टिविटी गवर्नमेंट का काम है अपना सरकार चलाने का इकोनॉमिक एक्टिविटीज का चलाएगा कौन प्राइवेट सेक्टर इसका नाम दिया गया प्रिंसिपल ऑफ लेसेज फेयर आइए 1929 में लिख दिए एंड ऑफ लेसेज फेयर कहे कि लेसेज फेयर का एंड ऑफ होना है पूरा घड़ा भर गया हुआ देखिएगा फटेगा कि बेरोजगार सब हो जाए अब हुआ कि कैसे बेरोजगारी दूर होगी क्योंकि ये जो क्लासिकल थे जेबी से ये दिए सेज लॉ ऑफ मार्केट सेज लॉ ऑफ मार्केट सेज लॉ ऑफ मार्केट और सेज लॉ ऑफ मार्केट बड़ा पॉपुलर है सप्लाई क्रिएट्स इट्स ओन डिमांड सप्लाई क्रिएट्स ओन डिमांड बड़ा आपको जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा उसमें दिया हुआ रहेगा इस तरह का क्वेश्चन सप्लाई क्रिएट्स इट्स
own demand. Supply creates its own demand. ये आपको हो गया सेज लॉ. केन्स आए इसको उलट दिए. केन्स क्या कहे? डिमांड क्रिएट्स इट्स ओन सप्लाई. डिमांड क्रिएट्स इट्स ओन सप्लाई. उलट दिया साथ. तो केन्सियन जो विचार हुआ वो क्लासिकल के बात को रिजेक्ट कर दिया. पहला रिजेक्ट किया कि डिमांड सप्लाई क्रिएट्स इट्स ओन डिमांड नहीं, डिमांड क्रिएट्स इट्स ओन सप्लाई. दूसरा रिजेक्ट किया कि लैसेज फेयर नहीं, स्टेट इंटरफेरेंस. क्या कहा? स्टेट इंटरफेरेंस या गवर्नमेंट इंटरफेरेंस इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज. इन इकोनॉमिक जो क्लासिकल था तो क्लासिकल का क्या कहना था कि कुछ भी बात हो तो बैंक के पास जाइए, कुछ भी बात हो तो बैंक के पास जाइए, ब्याज पर ऋण लीजिए, ऋण लेके विनियोग कीजिए, विनियोग कीजिएगा तो उत्पादन बढ़ेगा, रोजगार बढ़ेगा, देश सुख खुशहाल रहेगा. इस पर चिंता करने की बात नहीं है. ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट. क्या क्या? क्लासिकल जो है ऑटोमेटिक पर ज्यादा विश्वास करता था, इसलिए कहा कि सरकार को इंटरफेयर करने की कोई जरूरत नहीं, ऑटोमेटिक इन्वेस्टमेंट होगा. तो यहाँ जो क्लासिकल था जेबी से नो अनएम्प्लॉयमेंट, इसका कहना था कि फुल एम्प्लॉयमेंट. फुल एम्प्लॉयमेंट इज द इकोनॉमी. केन्सियन आया क्या कि नो, फुल एम्प्लॉयमेंट इज आइडियल कंडीशन व्हिच कैन नेवर बी ऑब्टेन्ड बिकॉज ऑफ द एटीट्यूड ऑफ कैपिटलिस्ट. कैपिटलिस्ट पर इन्होंने सारा मथा ठोका कि कैपिटलिस्ट जो है वो आपको डिसाइड करेगा इन्वेस्ट करें कि नहीं करें. और फुल एम्प्लॉयमेंट से इम्पॉर्टेंट है अनएम्प्लॉयमेंट. आप कहते हैं फुल एम्प्लॉयमेंट विल बी ऑब्टेन्ड इन द लॉन्ग रन. केन्स कहते हैं कि शॉर्ट रन इम्पॉर्टेंट. ये किसको मानता है? लॉन्ग रन को. क्लासिकल में लॉन्ग रन, ये कहते हैं शॉर्ट रन. ये जो क्लासिकल लोग हैं वो हर चीज समझते हैं ऑटोमेटिक हो जाएगा. वेज के बारे में कहते हैं कि ऑटोमेटिकली वेज जो है वो मजदूर का वेज जीवन निर्वाह स्तर के बराबर रहेगा. जीवन निर्वाह स्तर क्या है? कि न मरे न जिए हुकू करे. माने जो सबसिस्टेंस लेवल पर है तो मरेगा भी नहीं और सुख से जिएगा भी नहीं. इसको समझाया क्लासिकल इकोनॉमिस्ट एडम स्मिथ की आयरन लॉ ऑफ वेजेज. आयरन लॉ वेजेज. क्या आयरन लॉ वेजेज है? कि वेज विल बी मार्केट वेज रेट ऑलवेज इक्वल होगा सबसिस्टेंस वेज रेट. और सबसिस्टेंस वेज रेट है जिस पर कि आप जीवित रह सकते हैं. जीवित हैं और साल भर में आप देख लीजिए, चाहे एक वीक में आप पता कीजिए कितना बार आप ठठा के यहां से चेक कीजिए, जरा रूटीन बना के हमको पेश कीजिए कि वीक में कितना बार ठठा के हंसे. हमारे क्लास में जो हंसे आप वो मेरा कंट्रीब्यूशन है समझाने का और आपका कंट्रीब्यूशन है दांत मुंह का एनर्जी. तो हंसने से बिना कोई टैबलेट खाए हुए आपके बहुत सारे नर्व को रिलीज कर देता है और आप नॉर्मल से भी अच्छा फील करने लगते हैं.
तो इकोनॉमिक्स में पहली बार हम हंसना सिखाए हैं, यहाँ कहीं भी पढ़ाए, चाणक्य नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में, BIT मिश्रा में, पटना यूनिवर्सिटी में, MBA पटना यूनिवर्सिटी, MSW पटना यूनिवर्सिटी, साइंस कॉलेज में PG-, बहुत जगहों पर पढ़ाए, दिल्ली में जाके NIFTEM जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पढ़ाए, लेकिन क्लास में दो चार बार जब तक हंसी नहीं आई तो गाड़ी आगे बढ़ेगी नहीं। तो कहता है क्लासिकल आयरन लॉ ऑफ वेजेस, आयरन लॉ का मतलब क्या हुआ कि वेज अगर ज्यादा दिए तो हंसने लगेगा मजदूर घरे जाके और जहां हंसेगा तो वही भी हंसेगी और उसके बाद जो है डॉक्टर के यहाँ जाना पड़ेगा। 9 महीना तक डॉक्टर के यहाँ जाएगा ना, देखभाल करेगा। तो कहा कि जैसे हंसा और हंसी तो खुशहाली आ जाएगा, और खुशहाली का प्रतीक गरीब आदमी क्या है, क्या क्या गरीब आदमी क्या क्या क्या, अभी कोई भी गरीब से पूछो कि आपको 7 बच्चा है अब तो बड़ी दुखी होंगे, तो मरेगा दूचा पर हम बहुत हैप्पी हैं, कभी इन्हें से आगे वो छूता है, कोने छूता है, इन्हें छूता है, क्या मजा है 7 का ही आपको क्या पता है। और कभी भी शॉर्टेज नहीं रहेगा, बढ़ता चला जाएगा, जब तक हम मरे मरे तब तक भी एगो रहेगा। यहाँ क्या है क्या आ, थोड़ा सा हुआ परिंदा की तरह निकल गया, अभी तो है ग्लोबलाइजेशन, तुरंत वीजा मिल जाएगा, चल गया ऐसा जगह गया कि जहाँ आप जा ही नहीं सकते क्योंकि वहाँ केवल जो है घोड़ा का मांस ही खाता है, इतना ठंडा है। अब जब तक घोड़ा समझिएगा तब तक ले आप जो है बात चलिएगा तुरंत। एक आदमी बोला कि हम पहले रिजेक्ट कर दिए रूस के तरफ में जो अभी टूट गया हुआ पहले वाला, तो हॉर्स का मीट जो है वो ये नहीं खाना चाहता था, तो इसको सब छाती में दर्द होने लगा, ठंडा लगे, कोई कपड़ा वैसा नहीं, घोड़ा का चीज अंदर चला गया था, आपको भीतर से हीट दे रहा है, क्या माफ कर रहे हैं, ग्लोब न है, पूरा पृथ्वी पर हर जंतु रहता है, हर आदमी रहता है, सबके खान पान अलग है। आयरन लॉ ऑफ वेजेज, वेज जहाँ ज्यादा दिए सब्सिस्टेंस से तो बर्थ रेट बढ़ जाएगा। बर्थ रेट बढ़ जाएगा, पॉपुलेशन बढ़ जाएगा, मजदूरी दर फिर घट जाएगा, सप्लाई ऑफ लेबर बढ़ जाएगा, तो वेज फिर कहाँ से ऊपर से गिर के कहाँ चला देगा, जो सब्सिस्टेंस है वहां चला। इसलिए भूल मत कीजिए कि मजदूर को सब्सिस्टेंस से ज्यादा देने का, बस जो जिसको जिंदा रह सके वही उसका मार्केट रेट ऑफ वेज इज इक्वल टू सब्सिस्टेंस रेट ऑफ वेज। जहां देने का ज्यादा कोशिश कीजिएगा तो रह नहीं पाएगा, देयर बी ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट, हंसाएगा, घरे जाएगा, खिलखिलाएगा, ल और उसके बाद उसका असर वहीं रुकेगा नहीं, सप्लाई ऑफ लेबर बढ़ जाएगा, अब बढ़ेगा फिर वेज क्या है जहां से। दूसरा एक है कि अगर मान लीजिए कि आप गलती किए कि जो मजदूर को जिंदा रहने के लिए जितना मिलना चाहिए उससे कम मजदूरी दिए तो कुछ दिन तक ले वो करेगा, उसके बाद उसके ऊपर बुरा प्रभाव पड़ेगा और उसके बाद जो है मरेगा, तो डेथ रेट बढ़ जाएगा, सप्लाई ऑफ लेबर घट जाएगा, तो सप्लाई ऑफ लेबर क्या घट जाएगा, मजदूरी फिर चढ़ के जहां था होता है, चिंता ही नहीं, ट्रेड यूनियन वेज लॉ फालतू सब बात है, फ्री फ्री मेट्रो, फ्री बिजली, फ्री पानी, अब पता नहीं और क्या क्या चीज फ्री करेगा है ना। और उसका जस्टिफिकेशन देता है कि एक राज्य में 190 करोड़ का हवाई जहाज मंगाया है अपने चढ़ने के लिए मंत्री मुख्यमंत्री या कोई, आ यहाँ जो है उतना हम दे देंगे, फ्री है किसके लिए, लेने वाले के लिए, लेकिन जो दे रहा है वो फ्री नहीं है, ये कंसेप्ट समझिए, दे रहा है वो फ्री नहीं दे रहा है, उसका पैसा सरकार से लेगा, और सरकार लेगी किससे, जो सेठ जी बैठा हुआ है दिल्ली में एक्सपोर्ट इम्पोर्ट एक्सपोर्ट इम्पोर्ट कर रहा है और इतना फूला हुआ धीरे धीरे क्या हुआ थोड़ा थोड़ा तो जो पेमेंट हो रहा है वो टैक्स पेयर के द्वारा हो रहा है,
ढकोसला करो फ्री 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 नहीं है ये। साफ बोलिए कि इट इज पेड बाय गवर्नमेंट आउट ऑफ द टैक्स कलेक्टेड फ्रॉम द पीपल हु आर नॉट कंसर्न विद दैट। वो तो पिएगा भी नहीं, उसका कम भी नहीं होगा। तो ये है कि कैसे जीते हैं, इसका तरह तरह का अपना थ्योरी। अभी एक नया मॉडल आया, अब नया मॉडल पर देखिए बिहार में क्या फ्री हो रहा है। ये वो कह रहा था कि लॉन्ग फ्री कर दिए, खांसी बहुत होता है, मांगी है तो लॉन्ग मांग रहे। कॉलेज में जाइए तो पुड़िया दिए, क्या है लॉन्ग में, जारा में खांसी उसी नहीं होगा, लॉन्ग मुंह में रखे रहिएगा तो नहीं होगा। अब खोज रहा है, रिसर्च कर रहा है, अभी रैली भी आ रहा है लॉन्ग पे बेरोजगार पर। तो कहता है कि केंसियन जो है ये सबसे क्लासिकल जो है, यहाँ जो बात कहा कि आयरन लॉ ऑफ वेजेस, क्या नाम दिया, आयरन लॉ ऑफ वेजेस, आयरन लॉ ऑफ वेजेस। इसमें हो गया कि मार्केट का जो मार्केट वेज रेट होगा, मार्केट वेज रेट किसके बाद होगा, सबसिस्टेंस। सबसिस्टेंस का मतलब है जिंदा रहने पर, जिंदा रहने पर। हर आदमी को जिंदा रहना है। कुर्ता का कपड़ा था, टेलर क्या ले गया एक आदमी तो रिफ्यूज कर दिया कि इसमें नहीं बनेगा आपका कुर्ता, तो दूसरा टेलर क्या गया तो एक्सेप्ट कर लिया। तो उसके बाद आके इसको कहा कि आप कहे कि नहीं होगा, वो तो क्या हो गया, क्या उसका बच्चा बहुत छोटा है ना, उसको कम जरूरत है, उसका बच्चा जो है छोटा है। तो आप जो कपड़ा दिए हुए हैं उसमें आपका तो हो ही जाएगा और उसका छोटका बचवा का भी हो जाएगा, मेरा तो थोड़ा बड़ा है ना। तो आप दिए कपड़ा अपने बनाने के लिए, अब वो देख रहा है कि कपड़ा में जो है हमारा बचेगा कि नहीं बचेगा, निकलेगा कि नहीं ना उसका है। तो देखिए ये कहता है कि कोई भी आदमी फ्री काम नहीं करता है। अब पैसा दे रहे हैं उस काम के लिए, सिलने के लिए तो पैसा नहीं दे रहे हैं। जब आपको मालूम हो जाए कि हमारे कपड़ा में से उसका चुन्नू का बनावेगा तो आपको भीतर से थोड़ा सा अच्छा फीलिंग नहीं होगा, भीतर से थोड़ा सा आपको फील अच्छा नहीं होगा। और कहता कि ले लो भाई तो दे दे, मेरा और चुनू का ऐसे बन जाएगा, बोला कि आपका सिलाई भी हम आधा कर देंगे। ये होता तो इक्वल एक्सचेंज, क्विड प्रो को। यहाँ तुम जितना मांगे उतना दे रहे हैं हमारे कपड़ा से, तुम अपना। तो इसलिए कहता है कि वेज जो है मार्केट वेज रेट सबसिस्टेंस वेज रेट के बराबर होगा। वेज में कहीं कोई परिवर्तन अगर आप करते हैं मोर और लेस तो ये रह नहीं पाएगा, अल्टीमेटली फिर वापस आ जाएगा। क्लियर है बात। तो ये सब क्लासिकल का बहुत सारा जो बात है वो बात आगे चल करके इसको एक्सेप्ट लोग नहीं किया, क्योंकि ट्रेड यूनियन जन्म लिया, कहा कि हमारे ही पैसे से तुम इतना बड़ा इमारत बनाए, यहाँ कुछ नहीं था पहले, तो हमको तुम वेज दो, मिनिमम वेज फिक्स करो, वेज इंक्रीमेंट करो, अदर फैसिलिटी दो, छुट्टी दो, मेडिकल दो, अब हुआ कि पूरा इंडिया घूमने का दो, ये अद वो बढ़ गया। और 1724 के पहले देयर वाज नो ट्रेड यूनियन। कोई भी मजदूर अगर मालिक के खिलाफ कहीं बैठ कर भी बात किया धीरे धीरे भी, तो उसका लगा हुआ उसके भीतर में वो कहेगा कि निश्चित रूप से ये हानिकारक है। तो इसलिए कहता है कि द इकोनॉमी मेनी क्लासिकल थेरीज वेयर नॉट एक्सेप्टेबल इन द लॉन्ग रन। ये लोग जैसा कहे कि लॉन्ग रन फुल इम्प्लॉयमेंट हो जाएगा, खूब ताली बजा। ये भी से का जब सिद्धांत आया तो बतलाया कि बहुत अच्छा थ्योरी आपका है, किसी को बेरोजगारी नहीं होगी और फुल इम्प्लॉयमेंट हो जाएगा, क्योंकि सप्लाई क्रिएट्स इट्स ओन डिमांड। जितना भी प्रोडक्शन कीजिएगा वो ओवर प्रोडक्शन नहीं होगा, प्रोडक्शन जो आप कीजिएगा वहाँ डिमांड उसका क्रिएट करेगा। और देयर इज नो ओवर प्रोडक्शन इट मीन्स देयर इज नो अनएम्प्लॉयमेंट। ओवर प्रोडक्शन होने से अगला खेप का माल बनाना बंद कर देता है और एक शिफ्ट मजदूर को रिट्रेंच कर देता है। अमेरिका में 160 लाख व्यक्ति बेरोजगार हुआ, तो ऐसा बेरोजगार नहीं है जैसे इंडिया में है। हमारे यहाँ भी कहता है कि
दो करोड़ आदमी बेरोजगार है, एबल बॉडीड है, मैंने ये नहीं है कि उसको कोई पढ़ा लिखा है बेरोजगार है। तो ये बेरोजगार जो है वो खानदानी बेरोजगार है, मामा बेरोजगार, पापा बेरोजगार, कोई ऐसा नहीं है, सब एक दूसरे का दुख समझ रहा है, नानी के यहाँ गया तो